बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, कैसे हैं? ठीक हैं? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्लाह सबको अपनी हिफ्ज़ ईमान में रखे। आज हम चाइनीज़ चावल बनाएंगे और ये जिस इंग्रेडिएंट की ज़रूरत है वो हम आप लोगों को बता दें। हमें ऑयल लिया है, 2 गिलास चावल लिए, भिगो के रख दिए। 2 गिलास चावल लिए, भिगो के रख दिए। अब इसके लिए हमें ज़रूरत जो है, हमने 2 बड़े चम्मच ऑयल लिए हैं और एक दरमियाना साइज़ का कटा हुआ प्याज लिया है जो हमने चॉप कर दिया है। हमें हस्बे ज़ायक़ा नमक और 1 चम्मच हमने गरम मसाला पिसा हुआ लिया है और साथ 2 टमाटर लिए, 7 हरी प्याज लिए और साथ थोड़ा सा ये गोश्त लिया है, चिकन लिया है और चिकन के छोटे छोटे पीसेस में ऐसे काट दिए हैं और साथ हमने 1 कप मटर लिया है और थोड़ी से हमने 2 गाजरें लिए हैं जो काट के रखी हुई हैं। और अब हम शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम चाइनीज़ चावल पकाना शुरू करते हैं। ये देखिए, हमने 2 चम्मच ऑयल लिया और 2 बड़े हमारे 2 गिलास जो चावल थे तो 2 चम्मच हमने ऑयल लिया। साथ ये प्याज हमने डाल दिया। इसको हम भुनेंगे नहीं, हल्का सा ब्राउन करके इसमें हम और ब्राउन नहीं करना है इसको। ये हमारे प्याज हल्के से, ये देखें साइडों पे हल्के हल्के ब्राउन हो गए। हमने ज़्यादा ब्राउन नहीं करना। हमने गोश्त डाल देना है। साथ ही हम नमक डाल देते हैं। साथ ही हमारी ग्रीन प्याज है वो भी डाल देते हैं। और साथ ही हमारी टमाटर है ये डाल देते हैं। और साथ ही हमारे मटर है ये डाल दिए। इसको हम तकरीबन 10-15 मिनट तक भूनेंगे। तब तक इसको भुनेंगे कि इसका गोश्त जो है ना वो इसमें पक जाए। टमाटरों का पानी होगा, इसी में मटर भी पक जाएंगे और साथ ये गोश्त जो चिकन हमने डाला है ये भी पक जाएगा और टमाटरों का पानी भी खुश्क हो जाएगा। इसको छोड़ना नहीं है, इसको वक्फे वक्फे से बल्कि ऐसे ही हिलाते जाएं। अगर छोड़ोगे तो ये जल भी जाएगी। ऐसे हमने इसको हिलाते रहना है तकरीबन 15 मिनट तक। हमने ऐसे ही करना है। ये हमारे 5 मिनट हो गए तो ये अब हम इसमें सोया सॉस डाल देते हैं। 10 मिनट तक तकरीबन भुनाई कर ली है इसकी और साथ और भी करेंगे, लेकिन ये हम साथ थोड़ा सा सिरका डाल लेते हैं। थोड़ा सा हमने सिरका डाल दिया है। ये हम थोड़ा सा सोया सॉस डाल देंगे, तकरीबन हमारे थोड़ा सा हमारे 2 चम्मच हो ये हमने डाल दिया है।
मैं नींबू बारीक बारीक कटा हुआ है, कोई डालता है कोई नहीं डालता है, लेकिन मैं डालूंगी। ये देखो बारीक बारीक काट के इस पे नींबू भी हमने डाल दिए। ये हमने एक शिमला मिर्च भी डालना है, कुछ लोग नहीं डालते लेकिन हम डालेंगे। ये शिमला मिर्च भी डाल दिया हमने। और साथ हम ये गरम मसाला एक पिसा हुआ 1 चम्मच लिए, ये भी डाल देंगे। ये हमारे पास जो गाजर है, जिनके हम अब 5 मिनट तक इसको और बुनाई करेंगे। तो अब गाजर भी हम डाल देते, गाजर बारीक बारीक है ताकि इसमें हलवा ना बने, हम ये अब डाल देते हैं। ये देखिए हमने 10 मिनट और बुनाई कर ली है। हमारी जो इसमें गाजर है वो नरम हो गई है, और मटर भी पक गए होंगे, और गोश्त भी। हमने 15-20 मिनट इसकी बुनाई कर ली है, वक्त वक्त पे इसकी चीज़ें डालती गई और बुनाई करती रही। तो अब हम इसमें पानी ऐड कर दें। ये देखें ऑयल निकल आया है, ये देखें, ये देखिए हमारा ऑयल निकल आया है। तो इसका मतलब है हमारी सारी चीज़ें पक गई हैं। तो अब इस पर हम पानी ऐड करते हैं। 2 गिलास चावल है हमारे, तो हम 4 गिलास पानी डालेंगे। डल गया, अब इसको डाल लेते हैं। उबाल आने पे हम चावल डालेंगे। ये देखिए उबाला आ गया। अब इसमें हम जो चावल हमने भिगो के रखे हुए थे वो डाल देते हैं। इसको अब हम डाल देते। हमने ज़्यादा तेज़ आंच नहीं लगाई, दरमियानी लगाई है। और ये देखिए हमने चावल डाल दिए। अब हम ढक्कन दे देते हैं, हमारे चावल पक रहे हैं। ये हमारा दम लग गया, तकरीबन 5-10 मिनट हो गए। अब इसको हम खोलते हैं। माशाल्लाह इतनी ज़बरदस्त खुशबू आई है। ये देखें हमारे चावल तकरीबन दम इसको अच्छी तरह लग गया है, हर चीज़ दाना दाना पड़ी है, बहुत ज़बरदस्त लग रही है। ये हमारे चावल चाइनीज़ चावल तैयार है। अब इसकी फाइनल लुक आप लोगों को हम दिखाते हैं। ये हमारी ये चाइनीज़ चावल की फाइनल लुक है, आप लोग देख लें। और बहुत आसान जल्दी बन जाता है, बहुत लजीज मज़ेदार होता है, कोई मसाला इसमें नहीं डाला। और ये कि आप लोग घर में ट्राई करें, हमें बताएं कि आप लोगों को ये हमारी डिश कैसे लगी, और हमें कमेंट करके बताएं, और लाइक भी करें, सब्सक्राइब करें। और आप लोग को हमें लाइक और सब्सक्राइब करने पे बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू। और ये है कि ये अगली वीडियो तक आप इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।